मगर मुस्तफा के बाद हजरत ईसा को मानता हूँ, मगर मुस्तफा के बाद उनके रूह होने को मानता हूँ, मगर मुस्तफा के बाद हजरत सुलेमान को मानता हूँ, मगर मुस्तफा के बाद उनकी हुकूमत को मानता हूँ, मगर मुस्तफा के बाद हजरत याकूब को मानता हूँ, मगर मुस्तफा के बाद उनके इक़्तिदार को मानता हूँ, मगर मुस्तफा के बाद हजरत यूसुफ को मानता हूँ, मगर मुस्तफा के बाद उनके हुस्न को मानता हूँ, मगर मुस्तफा के बाद हर नबी को मानता हूँ, मगर मुस्तफा के बाद उनकी नबूवत को मानता हूँ, मगर मुस्तफा के बाद हर रसूल को मानता हूँ, मगर मुस्तफा के बाद उनकी रिसालत को मानता हूँ, मगर मुस्तफा के बाद वसफा के बोले आगे सिद्दीक़ अकबर को मानता हूँ। हाथ नीचे न रखना, हाथ बुलंद करना। जनाब सिद्दीक़ अकबर का मानता हूँ, मगर मुस्तफा की बात मेराज की रात है, मेराज की रात है, मेराज की रात है, मेराज की तस्दीक करने वाले को सिद्दीक़ अकबर कहते हैं। बात करते हैं आप, बहुत शुक्रिया। मेरा जुमला याद रखना, हजरात मेराज की रात है, मेराज की रात है। वाह मुज़म्मिल शाह जी, वाह यासिर शाह जी, वाह सदात पाक, वाह फरहान बेटा, कम सी रात तुम्हें नसीब हो गई। मेराज की रात जब आका ने फरमाया मैं मुस्तफा ऐसे गया ऐसे आया, कितनी आलम की सैर की, वापस आया, पानी चल रहा था, बिस्तर गर्म था, कुंडी हिल रही थी। अबू जहल ने सुना तो पहुंचा कहा सिद्दीक़ अकबर के पास। अगर कोई कहे ऐसा हो सकता है, अबू बकर कहता तू कहता तो झूठ है, अगर मेरे मुस्तफा ने फरमाया है तो सच है। बस सिद्दीक़ अकबर को मानता हूं, मगर मुस्तफा के बाद उनकी सदाकत को मानता हूँ, मगर मुस्तफा के बाद फरूक आज़म को मानता हूँ, मगर मुस्तफा के बाद उनकी अदालत को मानता हूँ, मगर मुस्तफा के बाद उस्मान गनी को मानता हूँ, मगर मुस्तफा के बाद उनके हया को मानता हूँ, मगर मुस्तफा के बाद अब भी हाथ नीचे न रहे, सैयदों की नौकरी करने वालों बोलना मौला अली। इसलिए का जो मजमा दिया है ना वो ना काना है ना है। अजीम साहब अल्लाह दी कसम इसलिए नहीं कि तुसा मैनू बुलाया है, ना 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 सैयद नाम ही बुलान फिर भी लवी इन्हें इत्थे भी बुलाया है या तो उधर भी बुलाया, वक्त नहीं वरना मैं तुहानू खड़ा कर लूंगा। हाँ ना हम अंधे हैं ना हम काने हैं कि साडी एक आंख च हया सहाबा का है, दूसरी आंख में हया अहले बैत अतहार का है। मौला अली को मानता हूं, मगर मुस्तफा के बाद हर सहाबी को मानता हूं, मगर मुस्तफा के बाद हर ताबई को मानता हूं, मगर मुस्तफा के बाद हर वली को मानता हूं, मगर मुस्तफा के बाद मुल्तान शरीफ वाले जुमले में ना बोले तो रब्बे काबा की इज्जत की कसम क़यामत वाले दिन भी किला बाकी रह जाएगा। हर वली को मानता हूं क्योंकि मदीना तो औलिया है, हर वली को मानता हूं, मगर मुस्तफा के बाद जाते जाते अम्मा ने लोरी में अकीदा दिखा दिया, अकीदा ये था और मेरे पुत्र इफ्तिखार रिज़वी शहादत हुसैन असल में मरगे जदीद है, इस्लाम जिंदा हो गया बस करबला के बाद, करबला के बाद, बस करबला के बाद, बस करबला के बाद, बस करबला के बाद, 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 बस करबला के बाद। यासिर शाह जी क्योंकि सैयदा ज़हरा के बच्चों से प्यार करके तो देख, गूंगे बंदे को माफी, अकीदे के बीमार को भी माफी, चलने से कबले को भी माफी, लेकिन वो छल्ला जिसके दिल में हुब्बे अहले बैत है, मेरा जुमला सुन के बोलेगा जुमला क्या है,
उठेगी ज़बान ला इलाहा इल्लल्लाह। सारे बोलेंगे मेरे साथ, मुदम्मिल शाह जी जुमला दे रहा हूं। जनाब आदम का चेहरा देखा, उम्मत ने पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह। आदम सफीउल्लाह नूह आए, उम्मत ने चेहरा देखा, पढ़ दिया ला इलाहा इल्लल्लाह। नूह नजीरुल्लाह इब्राहिम आए, उम्मत ने चेहरा देखा, पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह। इब्राहिम खलीलुल्लाह। जनाब इस्माइल आए, उम्मत ने चेहरा देखा, पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह। इस्माइल सफीउल्लाह। मूसा आए, उम्मत ने चेहरा देखा, पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह। मूसा कलीमुल्लाह। हजरत ईसा आए, उम्मत ने चेहरा देखा, पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह। ईसा रूहुल्लाह। हसनैन का नाना आया, सैयदा ज़हरा का बाबा आया, उम्मत ने चेहरा देखा, पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। आखिरी जुमला, कलाम लंबा है, इको वाले का शुक्रिया। ना मैं कहूंगा घटा दे, ना मैं कहूंगा बढ़ा दे। अल्लाह तेरी मजीद अकील, तुझे अकील ही रखे। लेकिन बस कुछ जुमले ऐसे भी होते हैं जिन पे सुनने वालों को समझ आनी चाहिए। आप कमाल का चला रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं। आपकी उंगली उंगली हैदर हैदर कर रही है, अली अली कर रही है। तो जो जुमला के सैयदा ज़हरा के बच्चों से प्यार करके तो देख। तकलीफ होगी मुझे अगर जी मेरा अल्लाह सैयदा ज़ैनब पे कुबरा के सदके मेरी बेटियों आपको बुलंद बख्त फरमाए। बेटे हम बेटियों से लेने वाले नहीं, बेटियों को देने वाले हैं। क्योंकि जो बेटा होता है वो जायदाद का वारिस होता है, जो बेटी होती है वो मैयत की वारिस होती है। जो बेटी होती है वो मैयत की वारिस है। मेरी बेटी मेरी मैयत की वारिस है, सैयदा ज़हरा मेरे नबी के दीन की वारिस है। हाय हाय बस क्या कह रहा हूं मैं, एंड कर रहा हूं मैं कि सैयदा ज़हरा के बच्चों से प्यार करके तो देख। सूफी जी मेरे सैयदा ज़हरा के बच्चों से प्यार करके तो देख, पुकार उठेगी ज़बान ला इलाहा इल्लल्लाह। लूं मैं नाम अली असगर से प्यार करके तो देख। कंजूस होगा बंदा जिसका हाथ बुलंद नहीं होगा। मैंने कहा मुझे गिला होगा उस बंदे के साथ जड़ा नहीं बोलेगा। इमाम कहते हैं, तेरे मेरे इमाम कहते हैं कि अगर बंदा पागल हो जाए, झल्ला हो जाए, रोड़े मार लग जाए, लोग दीवाना कहने लगे, लोग डर के भागने लगे, पागल हो पागल हो पागल हो, उसको पकड़ के हॉस्पिटल ना ले जाओ, गले में जंजीर ना डालो, पाँव में संगली डाल के ना बांधो। इमाम क्या करें? कहते 12 इमामों का नाम लो, बंदा गैर मुस्लिम बात करते नहीं है। किबला मैं कोई थिएटर में तो नहीं बैठा ना, सैयदा ज़हरा की चौखट पे बैठा हूँ, सैयदा ने घर से बैठा। तवज्जो, फूंक लगा दी जाए, तवीज बना के गले में लटका दिया जाए। पागल पागल नहीं रहता जो पहले ही मुल्तान में रहता हो, जो पहले ही सलाद की चौखट में बैठा हो, वो तो पहले ही अक्लमंद है। साउंड भी अकील है, बंदे भी अक्लमंद बैठे। लेकिन मैं जुमला इसलिए दोहरा रहा हूं ताकि क़यामत की सुबह तक मेरे खानदान में कोई पागल पागल बच्चा ना आ जाए, इसलिए बदअकीदा ना आ जाए। अली असगर से प्यार करके तो देख, अली अकबर से प्यार करके तो देख, हजरत कासिम से प्यार करके तो देख, औनो मोहम्मद से प्यार करके तो देख, अब्बास अलमदार से प्यार करके तो देख, अली और मुर्तजा से प्यार करके तो देख, इमाम हसन से प्यार करके तो देख, इमाम हुसैन से प्यार करके तो देख, इमाम ज़ैनुल आबिदीन से प्यार करके तो देख, इमाम मोहम्मद बाकर से प्यार करके तो देख, इमाम जाफर सादिक से प्यार करके तो देख, इमाम मूसा काज़िम से प्यार करके तो देख, इमाम रज़ा से प्यार करके तो देख, इमाम नकी से प्यार करके तो देख, इमाम अली तकी से प्यार करके तो देख, हसन अस्करी से प्यार करके तो देख, इमाम मादी से प्यार करके तो देख। पुकार उठेगी ज़बान ला इलाहा किसको दावत देने हमने? ये दो ही हैं बस। अच्छा माशाल्लाह, इंशाल्लाह मेराज की रात है, बड़े होंगे।
मैं अपने मोअज़्ज़िज़ नाथान हजरात का शुक्रिया अदा करता हूँ। भाई छोटे मेरे, मुझे तो 30 साल हो गए गली गली में फिरते हुए। वैसे पूरी जिंदगी में दरबारों पर तो कई बार आया हूँ, महफिलों में 4 मरतबा ही आया हूँ मुल्तान में। ये चौथी महफिल है मेरी जिंदगी में, पूरी जिंदगी में मुल्तान शरीफ में अल्हम्दुलिल्लाह। पिछली महफिल में आया था, वो भी किसी सैयद के हुक्म की तमीद में आया था। सदात को सदात मानते हैं, सिर्फ मैं नहीं मानता। मेरी मुलाकात एक सिख न हो गई, शाजी हॉलैंड में एमिग्रेशन पे खड़ा था मैं, तो मुझे डच बोलनी नहीं आ रही थी। तो मुझे उसने कभी कहाँ से आया, क्या से आया, वो मैं प्यासा सा त्रे लगी हुई सी, मैंने 8-10 घंटिया दी। तो मैं बड़ा पागल सा हो गया, अकेला था मैं, बाकी ना था एक दिन पहले पहुंच गए। तो मैंने कहा अभी क्या करूं, मैंने कहा ये ट्रांसलेटर मंगवाओ। उन्होंने एक सिख मेरे वाले कर दिया। सिख मैंने आके कहना कितों आए हैं, मैं कहा सरदार जी शाहकोट आए हैं, जिला केड़ा ही, मैं कहा ननकाना साहब। जो मैं ननकाना साहब का नाम लिया ना, मेरा गोडा फड़ के कहना बाबे गुरु नानक को जानना है। मैं क्या इन्ना जानना, इसलिए जानना कि मेरे हुसैन मौला में जानना है। कहना जिला तेरा ननकाना है, मैं क्या ननकाना है। कहना तोहफा दे, मैं क्या दे। उन्हें कहना तू हुसैन मौला का नाम लिया, मैं क्या हाँ। कहना बाबा गुरु नानक दस गया है, मैं क्या की दस गया। उन्हें कहा चेला आया बाबे गुरु नानक को मिलन। उन्हें कहा चेला आया ना बाबे गुरु नानक, उन्होंने कहा जनाब गुरु की कृपा हो। उन्हें कहा छाड़ो पुत्र हुसैन मौला। उन्हें कहा बाबा मुसलमाना का पेशवा है, तू मेरा है। उन्हें कहा फिर भी हुसैन मौला। चेला कहता जे मैं ना मना। उन्हें कहा गल सुन मेरी, कितों आया है। उन्हें कहा फलान जगह तो आया। घर च कौन कौन रहिंदा है। उन्हें कहा एक मेरी बेटी, एक मेरी मां, एक मेरी भैन, एक मेरी बीवी। उन्हें कहा निकाह किन्ने नाल होए। उन्हें कहा एक दिन। उन्हें कहा बाकी त्रै। उन्हें कहा उन्होंने मेरी अख च हया है, बस सारे दा अदब करना। मैनू पता मां की है, मैनू पता धी की है, मैनू पता है भैन की है। उन्हें कहा नहीं बाकी तिन्हां नाल निकाह कर सकना है। उन्हें कहा बाबा मेरा ज़मीर जिंदा है। उन्हें कहा चलिया ज़मीर का दूजा नाम तो हुसैन है। उन्हें जी मैनू बुक दी, वह नाम सी अकीदत के फूल। पत्नी जिंदगी का अगला सा आवे ना आवे, एक शेर थोड़े हवाले करना है, तो उस तो बाद मैं काजी हुसैन इमरान साहब के माइक हवाले कर देना। फिर जिथे मुनासिब होएगा कोई 10-15 मिनट की नौकरी पेश करा ली, तो थोड़े को इजाजत ले लवां। बहुत शुक्रिया हजरत। उन्हें मैंने किताब दी थी जिसका नाम सी अकीदत के फूल। फरहान भाई शाह जी, अकीदत के फूल लिखने वाला सरदार पंची सिंह, शायर है इंडिया का। उसका बेटा मरा जवान, ऐलान हो गया सरदार का पुत्र मर गया। 4 पई डेड बॉडी घर च पई, उत्ते सख्ता तारी हो गया, अख चथरू ना आया। सुबह सी मुहर्रम की पहली, बड़े शहीद की गलियों च आवाज उठी आज शहादत हुसैन का पहला दिन है, फुला जगह पे जलसा हुसैन होगा। सरदार की अखा चथरू आ गया। किसी ने पूछा ओ सिख भाई, वो पंछी सिंह अपने पुत्र वारी नहीं रोया, ज़हरा दे पुत्र का नाम आया, अखा चथरू आ गए। उन्हें एक शेर लिखा है, मुल्तान शरीफ वाले मेरी जिंदगी दे विच बड़े बड़े अशार आए, उत्तों वेख के पढ़न दा आदि नहीं। ऐ शेर मेरी जुबानी भी याद है, थोड़े हवाले करन लगा। वो कहता कि बेटे का गम बहुत सही, पंछी मगर न रो, आंसू है तेरे पास अमानत हुसैन की। आंसू है तेरे पास अमानत हुसैन। मुझे पता है शादी का मौका है, जश्न कैसे मनाते हैं, मुझे सारा पता है अल्हम्दुलिल्लाह। मैं नात को भी समझता हूँ, मनकबत को भी समझता हूँ, कसीदे को भी समझता हूँ, मतलाओ सताई अंतराओ मकता को भी समझता हूँ। मुसद्दस का मुझे पता है, नज़म का मुझे पता है, शेर का मुझे पता है, मिसरे का मुझे पता है, मुझे सारा पता है अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन यासर शाह साहब मकता पेश कर रहा हूँ। मेराज की रात पूरी कायनात का सरदार रसूल दुल्हा बना। आज इस दुल्हा के सदके आज तू भी हमारा दुल्हा बना इंशाअल्लाह। जी मैं मुबारक पेश करता हूँ आपको। पहला मेरे नसीब का नात खान आपके हवाले, काजी हुसैन इमरान साहब तशरीफ लाते हैं। चर्चा बड़ा नाम सुना है बेटे का, भाई का, तो आज सुनते हैं, इनको समाप्त करते हैं। बड़ा नाम सुना है इनका, तो आज मुलाकात हो रही है। अल्लाह ताला मेरे वीर को सलामत रखे। पाकिस्तान की मारूफ और खूबसूरत आवाज़
काजी हुसैन इमरान साहब। एक नारा, नारे तकबीर, सारे बोलेंगे नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे खिलाफत, नारे हैदरी, नारे गौसिया, ताजदारे खत्म नबूवत, सारे बोलेंगे ताजदारे खत्म नबूवत। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। माशाअल्लाह, मुबारकबाद पेश करता हूँ सैयद मुज़म्मिल शाह साहब, अंजुम शाह साहब और यासिर शाह साहब को। बड़ी खूबसूरत महफिल का इनाकात किया शादी के मौके पे। अल्लाह ताला उनका महफिल सजाना, मेरा पढ़ना, आप सब हजरात का बैठ के सुनना अपनी पाक बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। मैं बंदा नाचीज अभी सीख रहा हूँ, बेटा शाबाश। बस कुछ ना कुछ पढ़ने की कोशिश करूँगा। माशाल्लाह बहुत बड़े बड़े सना खान और मुझसे सीनियर सना खान आप तशरीफ़ फरमा हैं। बस मैं चंद मिनट की हाज़िरी है, जितना मुझे टाइम दिया गया उसी में रहते हुए इंशाल्लाह मैं अपनी हाज़िरी पेश करूँगा। और माशाल्लाह मेरी खुशबख्ती के अलहाज इफ्तिखार रिजवी साहब के सामने पहली दफ़ा अपनी हाज़िरी पेश करने लगा। ठीक है जी, जितना मुझे टाइम, मुझे पता है जी मेरे पास टाइम है, मैं उसमें रहते अपनी हाज़िरी मुकम्मल करूँगा। अच्छा माशाल्लाह सारे अपने बैठे हो और ये मेरा अपना इलाका है। एक दफा जरा दाएं हाथ खड़ा करके बोलो ना सुभान अल्लाह। ऐसे नहीं, दरमियान वाले, चाहे कोई स्टेज पे है, मुझे पता है सारे अपने बैठे हो। एक दफा दाएं हाथ खड़ा करके इस यकीन से दुरूद पढ़ना कि हम पढ़ते हैं, मदीने वाले सुनते हैं। जो पढ़ सकता है शर्माए ना, दाएं हाथ खड़ा करके, दाएं हाथ खड़ा करके बुलंद आवाज में पढ़ ले। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैहि या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि या या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैहि या हबीब माशाल्लाह सारे मेहमान हजरात बैठे हैं। खुरम भाई माशाल्लाह जितने भी बैठे हैं आपकी नजर ये रुबाई पेश करने लगा हूँ। माशाल्लाह आपकी नजर, एक दफा बोले सुभान अल्लाह। मेरा गदा मेरा मंगता मेरा गुलाम आए, मेरा गदा मेरा मंगता मेरा गुलाम आए। खुदा करे कभी तैबा से ये पैगाम आए। खुदा करे कभी तैबा से ये पैगाम आए। मैं इस यकीन से
रोज़े मैं इस यकीन से आया उनके रोज़े से कि फिर बुलाएंगे वापस मेरा गुलाम आए, कि फिर बुलाएंगे वापस मेरा गुलाम आए।